नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस सिरप के बारे में, इस कफ सिरप के बारे में जिसका नाम है सोमकफ मधु। सोमकफ मधु क्या-क्या इसके यूजेज़ हैं, क्या-क्या इसके बेनिफिट हैं, कैसे आप लोग इसका इस्तेमाल करना है, किस-किस रोग में करना है, किस तरीके से करना है, क्या इसका प्राइस है, क्या इसकी कंपनी है। इन सभी चीज़ों के बारे में, इन सभी बातों के बारे में इस वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले, स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक गुज़ारिश करना चाहूँगा कि अगर आप लोग इस मेडिसिन के बारे में, इस प्रोडक्ट के बारे में अधिक से अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो हमारी इस वीडियो को अंत तक यानी कि लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि आप लोग इस मेडिसिन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएँ और इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सकें। बात करेंगे दोस्तों सोमकफ मधु कफ सिरप के बारे में, तो ये आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर, किसी भी रिटेल शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। कहीं से भी आप लोग इस सिरप को परचेज कर सकते हैं, कहीं से भी आप लोग इसे खरीद सकते हैं। ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है दोस्तों, ऑनलाइन भी आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं, मंगवा सकते हैं। अब बात करेंगे इसके बेनिफिट के बारे में, इसके फ़ायदों के बारे में कि आपको क्या-क्या इसके फ़ायदे मिल सकते हैं, क्या-क्या आपको इसके बेनिफिट मिल सकते हैं। तो दोस्तों, कई बार बदलते मौसम की वजह से, जैसे सर्दी से गर्मी आ रही है या फिर गर्मी से सर्दी आ रही है, तो इन सभी जो मौसम बदलते रहते हैं, जहाँ पर हम रहते हैं, यहाँ पर मौसम परिवर्तन होता रहता है। इसकी वजह से बहुत सारे लोगों को कफ की दिक्कत, जमावट की दिक्कत, नज़ले जुकाम की दिक्कत, ये सारी दिक्कतें जो हैं चलती रहती हैं। तो वहाँ पर आप लोग इस सिरप का, इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। यकीन मानिए, जैसा हम इस वीडियो में बताएँगे, अगर आप उस तरीके से इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे इस सिरप के। लेकिन दोस्तों, इस्तेमाल करने का जो तरीका होगा, जैसे इस वीडियो में बताया गया है, उसी तरीके से आपको करना है। अदरवाइज़ आपको ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट ये नहीं दे पाएगा। अब बात करेंगे दोस्तों, जो यूज़ करने का तरीका है वो क्या है, किस तरीके से आपको इसका यूज़ करना है ताकि आपको इसका अधिक से अधिक फ़ायदा मिल सके। तो दोस्तों, इसका जो यूज़ करने का तरीका है वो 2 चम्मच सुबह 2 शाम को लेने हैं। ये एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है, बहुत ही शानदार इसका रिज़ल्ट है। 2 चम्मच सुबह 2 शाम को आपको गुनगुने पानी के साथ इसके लेने हैं। ठंडे पानी के साथ अगर आप लेते हैं तो आपको इसका अधिक फ़ायदा नहीं मिल पाएगा। इसलिए गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है, यानी कि गर्म पानी का इस्तेमाल करना है। 2 चम्मच इसके और कम से कम 3 से 4 चम्मच आपको गुनगुना पानी उसमें मिला लेना है। काँच के गिलास में मिलाकर आप दिन में 2 से 3 बार इसे ले सकते हैं। बहुत ही बेनिफिट आपको देगा ये सिरप, बहुत ही अच्छा सिरप है ये। अब दोस्तों, बात करेंगे इसकी कंपनी के बारे में और इसके प्राइस के बारे में कि क्या-क्या चीज़ें। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, कुमार फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है। 100 ml का आपको इसमें सिरप बेस मिल जाता है। एमआरपी की बात करें तो ₹65 यानी कि ₹65 इसमें आपको एमआरपी मिल जाता है, लगभग 3 साल की एक्सपायरी के साथ। 2 से 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। इस पर ये डोज़ भी इस पे मेंशन है, 1 से 2 चम्मच आप ले सकते हैं, 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार। मात्रा इसमें लिखी हुई है और ये भी लिखा हुआ है कि चिकित्सक की परामर्श के बिना इसे ना लें। अब दोस्तों, बात करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें इसमें, क्या-क्या कंपोनेंट डले हुए हैं जिसकी वजह से आपको ये अधिक से अधिक फ़ायदा दे सकता है। तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, इसमें वासा पड़ा हुआ है, सोम लता पड़ा हुआ है, बहेड़ा पड़ा हुआ है, लसूड़ी पड़ा हुआ है, मुलट्ठी पड़ा हुआ है, काकड़ सिंगी पड़ा हुआ है, कंकारी पड़ा हुआ है, पुष्कर मूल पड़ा हुआ है, भारंगी पड़ा हुआ है, तुलसी पड़ी हुई है, उनाप पड़ा हुआ है, शोधित सुहागा पड़ा हुआ है, नीलगिरी तेल भी इसमें पड़ा हुआ है और साथ में सतो पुदीना पड़ा हुआ है। यानी कि ये जो कंपोनेंट है, ये जो चीज़ें इसमें डाली गई हैं, ये सारी की सारी बिल्कुल आयुर्वेदिक है, इनका आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलेगा। अगर आप लगातार इसका यूज़ करते हैं तो आपकी जो जमावट है चेस्ट में, जकड़न जो है वो हमेशा-हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी इसके इस्तेमाल से। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें ताकि ये वीडियो, ये कंपोनेंट किसी और के भी काम आ सके, कोई और भी इसका अधिक से अधिक फ़ायदा उठा सके। दोस्तों, इस चैनल पर हम हर रोज़ मेडिसिन से रिलेटेड अलग-अलग वीडियोज़ डालते हैं। अगर आप मेडिसिन के बारे में अधिक से अधिक जानकारी लेना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।